इंग्लैंड और स्कॉटलैंड में सर्द हवाओं ने निज़ाम ज़िंदगी बुरी तरह मुतासिर कर रखा है। बर्मिंघम से आसिफ महमूद, हैलिफैक्स से जाहिद मिर्ज़ा और ग्लासगो से जियो न्यूज़ के नुमाइंदे ताहिर इनाम शेख रिपोर्ट कर रहे हैं। कानियाबर की तरह वेस्ट मिडलैंड रीजन और बिलखुसूस बर्मिंघम में मौसम आप देख सकते हैं कि शदीद सर्दी है, तेज हवाएं चल रही हैं, वक्फे वक्फे से बारिश का सिलसिला भी जारी है और ठंडी हवाओं की वजह से लोगों की आमदोरफ्त तो शहर में आज कम नजर आ रही है। गुज़श्ता रोज मेट ऑफिस ने येलो वार्निंग जारी की थी, शहरियों को गैर जरूरी सफर से इज्तनाब करने का कहा है और शदीद जिस तरह आप देख सकते हैं कि तेज हवाओं की वजह से सर्दी की शिद्दत में इजाफा देखने को मिला है और दर्जा हरारत जो है ना 3 डिग्री सेंटीग्रेड तक गिर गया है। इसकी वजह से भी सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया है। वक्फे वक्फे से बारिश भी का सिलसिला भी जारी है। क्रिसमस का वक्त है, मौसम की शिद्दत की वजह से सर्दी, तेज हवाओं, बारिश की वजह से आज शहरियों ने यहाँ पर शिरकत से इज्तिनाब किया है और दर्जा हरारत गिरने की वजह से भी लोगों की गहमा गहमी में कमी वाक़ हुई है। मुसलसल दूसरे रोज भी तेज हवाओं की जद में रहा। क्रिसमस की शॉपिंग के सिलसिले में आवाम को शदीद मुश्किलात दरपेश रही। कैपिटल लंदन के हीथ्रो एयरपोर्ट के अलावा बरतानिया के दीगर एयरपोर्ट से सैकड़ों परवाजें मनसूख कर दी गई, जबकि स्कॉटलैंड और आयरलैंड के दरमियान फेरी सर्विस भी मुअत्तल रही। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक स्कॉटलैंड, नॉर्दर्न आयरलैंड, वेल्स समेत शिमाली और मगरबी इंग्लैंड में कल तक तेज हवाओं के हवाले से येलो वार्निंग जारी की गई है। क्रिसमस की खुशियां मनाने घरों से गाड़ियों पर निकले हजारों अफराद को भी परेशानी का सामना रहा, जबकि एयरपोर्ट पर परवाजें मनसूख हो जाने के बाद बैरून मुल्क अपने प्यारों के साथ क्रिसमस मनाने के लिए जाने वालों को भी शदीद दुश्वारी का सामना करना पड़ा। मेट ऑफिस के मुताबिक शदीद सर्द हवाओं, बारिश और तूफान का ये सिलसिला कल तक जारी रहेगा। तेज हवाओं के तूफान ने खासी इलाकों में निज़ाम ज़िंदगी को एक तरह से मुअत्तल कर दिया है। बरतानिया के सबसे बड़े एयरपोर्ट हीथ्रो पर 100 से ज़्यादा परवाजें मनसूख कर दी गई हैं। स्कॉटलैंड के मुख्तलिफ जजीरों के दरमियान और आयरिश सी में बहरी सफ़र के लिए फेरी सर्विस को बंद या मुअत्तल कर दिया गया है। बरतानिया के अक्सर इलाकों में रात 9 बजे तक तूफ़ान की येलो वार्निंग जारी की गई है। स्कॉटलैंड में हवाओं की रफ्तार 50 से 80 मील के दरमियान रिकॉर्ड की गई है। स्कॉट रेल ने भी बाज़ रूट्स पर ट्रेनों को बंद होने, मुअत्तल या तख़ीर की वार्निंग दी है। AA ने ड्राइवरों को सड़कों पर एहतियात से गाड़ी चलाने की हदायत की है और उनका कहना है कि इतवार को तकरीबन 2 करोड़ 13 लाख अफराद सड़कों पर होंगे। महकमा मौसमियात के मुताबिक सोमवार को मौसम बेहतर होना शुरू हो जाएगा। कैमरामैन राधा असद इब्रार के साथ ताहिर इनाम शेख, जियो न्यूज़, ग्लासगो, स्कॉटलैंड।